सो गाइज आज जैसे ही मैं छत पर पहुंचा तो मुझे याद आया दोस्तों, कॉलोनी में घुसते साथ ही हमारे वो वाले केजेस जिसके अंदर दोस्तों मैंने आपको दिखाया था कि एक मेल की डेथ हो गई थी। और मेल की डेथ के बाद दोस्तों वो वाले केजेस के अंदर बच्चों का क्या हुआ है देखने के लिए मैंने फटाफट से देखा कि ये 3 केजों में मटकी लगी हुई है। तो फटाफट से मैंने सोचा चेक कर लिया जाए और आपको भी बताया जाए कि आखिरकार इनके बच्चों का क्या हुआ है, फीमेल ने पाला है या नहीं पाला है। तो दोस्तों ये पहली वाली मटकी है, इसके अंदर हम देखते हैं। तो देख लीजिए फीमेल ने कितने जबरदस्त तरीके से बच्चों को दोस्तों पाला है। 2 चिक्स यहाँ पर थे और देख लीजिए दोनों ही चिक्स को कितने जबरदस्त